भाई जब से व्लॉग्स डालने शुरू किए हैं बहुत से इंसान बोलते हैं कि मैं एआई हूँ। भाई मैं असली हूँ। देखो गाइस मुझे क्या मिला जंगल में। कुछ भी हो सकता है। आज ये हो रहा है ब्रेकफास्ट में, मजा आ जाएगा आज तो। देखो गाइस ये है मेरा कल्लू। चल घर चलते हैं, आजा। तो दोस्तों ये एक बहुत ही खास फर्न है। इसे यहाँ पहाड़ों में कसरौड़ कहते हैं। ये है मेरी प्यारी काली और लाली। बहुत मस्त हैं दोनों। चलो गाइस गुड नाइट, अब सोते हैं।